इस फ़ोन में आपको 2000 mAh की बैटरी मिलती है, जो इस फ़ोन को पूरा दिन चलाने के लिए वो काफ़ी है। 4G यूज़ करेंगे आप इस पर तो बैटरी ज़्यादा लगेगी, इसलिए थोड़ी सी बड़ी बैटरी दी गई है। ड्यूल सिम फ़ोन है, एक 4G सिम लगा सकते हैं, एक कोई और नेटवर्क की कोई भी सिम लगा सकते हैं। तो CDMA फ़ोन जो ये नहीं है, तो काफ़ी सब लोग जो है ये सोच रहे थे कि ये फ़ोन जो होगा CDMA फ़ोन होगा, कोई और सिम इसमें नहीं पड़ेगी। तो ऐसा नहीं है, ड्यूल सिम फ़ोन है, आप कोई और सिम भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। माइक्रो SD कार्ड तक यूज़ कर सकते हैं इसमें, सॉन्ग्स प्ले कर सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं। छोटा फ़ोन है, धमाका थोड़ा बड़ा है। तो इस फ़ोन को ज़रा ऑन करके देखते हैं, मुझे तो पता भी नहीं ऑन कैसे होता है ये। शायद राइट साइड से ऑन होता होगा, नहीं राइट से भी ऑन नहीं हो पा रहा। मेरे ख्याल से लेफ़्ट से ही होगा, लेफ़्ट पर ट्राई करते हैं। तो ये फ़ोन जो है ऑन हो गया। आप देख सकते हैं जियो डिजिटल लाइफ, तो जियो डिजिटल लाइफ विद दिस लाइव फीचर फ़ोन। इस फ़ोन में आपको वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन जो है नहीं दिया गया है। फ्रंट कैमरा नहीं है इसमें, सिर्फ बैक कैमरा है। कई ऑपरेटिंग सिस्टम जो है लाइफ ने इसमें डाला है, लाइफ का अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है। चेंजेस की गई हैं कुछ इसमें, जो नॉर्मल पहले वाला होता था वैसा नहीं है। तो देख सकते हैं आप 4G फ़ोन जो है इसमें काम कर रहा है। 4G सिम हमारा चल रहा है, 4G नेटवर्क वोल्टे भी आएगा इस पर। इस फ़ोन में कुछ स्पेशल फीचर्स नहीं है, नॉर्मल जो पुराना फ़ोन होता था वैसे ही फीचर्स हैं इसमें। मेन्यू खोल के देखते हैं मेन्यू में क्या क्या है। तो वही नॉर्मल डायलर है, मैसेंजर है, वीडियो है, सॉन्ग्स है, ईमेलिंग भी है इस फ़ोन में। तो सबसे मेन चीज़ जो चेक करनी है, क्या इसमें हॉटस्पॉट है। तो देख लेते हैं इसमें हॉटस्पॉट है या नहीं है। सेटिंग्स में जाके देखते हैं। तो जी बिल्कुल बिल्कुल वाईफाई का ऑप्शन तो आ रहा है। ब्लूटूथ है इस फ़ोन में, वाईफाई से आप इस फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं, ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं। अब हॉटस्पॉट ढूंढना है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यस मिल गया हॉटस्पॉट। इंटरनेट शेयरिंग जो है ये हॉटस्पॉट है। तो बिल्कुल इस फ़ोन में हॉटस्पॉट है, तो ये फ़ोन यूज़फुल है आप सबके लिए। तो इसे खरीद सकते हैं आप। 21 जुलाई को ये मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, ताकि सबको पता चले इस